नमस्कार। आज हम करेंगे अपने फेफड़ों को स्वस्थ रखने के लिए और अपनी थकान और तनाव को दूर करने के लिए कुछ आसन। आप सभी का ज्योति योग पॉइंट पर स्वागत है। कुछ आसन, कुछ ऐसे अभ्यास करेंगे जिसके द्वारा हमारे बाथरूम और मल से बहुत सारे बैक्टीरिया बाहर निकल जाएंगे। ऐसे अभ्यास करेंगे जिससे हमारे हिप का कड़ापन ठीक होगा, हमारी पेल्विक को ताकत मिलेगी। तो करते हैं। सबसे पहले दोनों पैरों को ऐसे मिलाते हुए और जनन अंगों की तरफ ले जाते हुए सबसे पहले बटरफ्लाई का अभ्यास करेंगे। इससे हमारी पेल्विक मसल स्ट्रांग होंगी। 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20। ऐसे ही धीरे धीरे करेंगे। और इसका बंद कोण आसन का अभ्यास आप डेली किया करिए, नियमित रूप से किया कीजिए। अब अगली ऐसे अपने घुटनों को ऐसे करेंगे और वापस फर्श के ऊपर और अपने पेल्विक पे होने वाली इंटेंशन को महसूस करेंगे। 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15। इससे आपकी 16 पीसीओडी पीसीओएस की दिक्कत भी ठीक होगी और आपके हिप में जो कड़ापन है वो भी ठीक होगा। फ्लेक्सिबिलिटी आएगी आपके पैरों में। 20 20 20 के आपको 3 सेट करने हैं। अगले अभ्यास करेंगे। अगले अभ्यास के लिए घुटनों पर जाएंगे और अपने पीछे वाले पैर को ऐसे मोड़ते हुए ऊपर की तरफ ले जाएंगे। फिर वापस मोड़कर बैंड रखेंगे। 3, 4, 5, 6, 7। इससे भी आपकी हिप में जो कड़ापन है, कमर में दर्द है, वो भी ठीक होगा। 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। सारा दिन अगर आप थक हार कर बेड पे जाते हैं और आपको नींद नहीं आती, बेचैनी रहती है, उस चीज के लिए आपको काफी हद तक फायदा मिलेगा। थकावट दूर होगी आपकी। 1, दूसरे पैर से करेंगे। 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। अगले अभ्यास में आप हाथों को ऐसे ही रखेंगे और दूसरे पैर को अपने हाथों के बीच में लाते हुए रोक के रखेंगे। इससे आपके पेल्विक पर बहुत अच्छा असर होगा, हिप पर बहुत अच्छा असर होगा। इसी में साथ साथ हम पैर को बिल्कुल सीधा, पंजे को ऊपर की तरफ, टूटी की तरफ रखेंगे। फिर वापस, और इस घुटने को मोड़ेंगे नहीं, पंजे से बाहर नहीं जाने देंगे। पैर को बिल्कुल सीधा कर देंगे, पंजों को अपनी तरफ खींचेंगे। आपके घुटने दर्द में भी काफी फायदा करेगी।
अगर आपके हाथ यहाँ जमीन पर नहीं टिकते ना, तो या तो यहाँ पिल्लो लगा लीजिए दोनों तरफ, दोनों हाथों के, ताकि आपके हाथ अच्छे से टिक जाएंगे। दूसरे पैर से करेंगे। रोक के रखेंगे, सीधा करते हुए पंजे को अपनी ओर खींचेंगे। वापिस। सांस को नॉर्मल लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। अगले अभ्यास में हमें ऐसे बैठ जाना है और अपने दोनों पैरों को ऐसे करके और ऐसे हक करके बैठेंगे। कम से कम 20 सेकंड बैठेंगे। इस अभ्यास से आपके फेफड़ों को मजबूती मिलेगी और आपके जो भी फेफड़ों में कई बार कोई दिक्कत हो जाती है, बैक्टीरिया हो जाते हैं बाथरूम की तरह, और मल के द्वारा बाहर निकल जाएंगे। 20 सेकंड रुकेंगे और कम से कम 10 बार करेंगे। हाथों को खोलेंगे। अगला अभ्यास में हम मलासन में बैठेंगे और ऐसे हाथ लगाते हुए दोनों कोहनियों से अपने घुटनों को बाहर की तरफ ऐसे धकेलेंगे, बाहर की तरफ पुश करेंगे। फिर वापस पेल्विक पर होने वाले खिंचाव को महसूस करेंगे। अगले अभ्यास में ऐसे ही मलासन में बैठेंगे और जैसे हमने हथौड़ा, आग समझ नहीं आ रहा होगा इसलिए मैंने सीधा बैठी हूँ। जैसे हथौड़े को हम करड़ा पकड़ लेते हैं, ऐसे ऐसे पकड़ते हुए सांस भरते हुए ऊपर की तरफ, सांस छोड़ते हुए नीचे हथौड़े को जैसे पूरी तेजी के साथ नीचे लग करते हैं किसी चीज को। इससे सर्दियों में हमारे फेफड़ों में कोई दिक्कत, कई बार ऐसी दिक्कत हो जाती है कि हमें सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है, तो उन चीज़ों से आप बचे रहेंगे, आपके फेफड़े स्वस्थ रहेंगे, आपके दिमाग में कोई टेंशन नहीं होगी, तनाव नहीं होगा, तनाव मुक्त होंगे, आपके कमर में दर्द नहीं होगा, जकड़न नहीं होगी, कड़ापन नहीं होगा, तो आप अच्छे से नींद लेंगे। और अच्छे से नींद लेंगे तो सुबह आप आराम से उठेंगे, एक फ्रेश ताजगी महसूस करेंगे सुबह उठकर। अगर आपको मेरे योग अभ्यास अच्छे लगे तो लाइक पर लाइक बहुत ज़्यादा लाइक किया कीजिए और वीडियो को पूरी देखा कीजिए। आप सभी का धन्यवाद।